Zishan, please pick up the phone. हेलो दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट आपका दोस्त इंटर्न प्रिंसिपल। दोस्तों मैं आपके लिए एक नई इंटर्न वीडियो लेकर आ चुका हूँ। दोस्तों मैं कमेंट आया जिशान नाम का इंटर्न बनाना, तो मैं जिशान नाम का इंटर्न लेके आ चुका है। अगर फर्स्ट टाइम आया तो उन तक बनाना। दोस्तों अगर आपको इस नाम का इंटर्न चाहिए तो मैं वो कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का या अपनी जेब का हो किसी भी नाम का इंटर्न चाहिए तो मैं वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँगा, आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो हमें वो कमेंट करके बता दें, मैं आपको उस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इसी करके जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन से कि फिर वहाँ जाकर अपने नाम का इंटर्न इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। दोस्तों अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन चैनल की लिंक दिया देखा, वहाँ जाकर अपने नाम का इंटर्न इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अभी तक आपको इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन देखा। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, वहाँ में ढेर सारी बात हो सकी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय। ख्याल रखो अपनी फैमिली का। Zishan, please pick up the phone. Zishan, please pick up the phone. Zishan, please pick up the phone. Zishan, please pick up the phone.